तुमने तो कहा था तुम मुझे एक खत लिख रहे हो। बिन कागज़ बिन स्याही कुछ जज्बात लिख रहे हो। तुम्हें खत तो बहुत मैंने भी लिखने चाहे थे, मगर कभी लिख लिख कर पन्ने फाड़ दिए तो कभी लिख लिख कर अपने ही आंसुओं में नाव की तरह बहा दिया। कई दफ़ा लिखने भी बैठी थी, कोशिश भी बहुत की, कभी लफ्ज़ ना मिले, कभी अश्कों ने ठग लिया। बाकी का समय हमने उन चांद तारों के नाम लिख दिया। तुमने ठीक ही कहा था, इस सफ़र ने बहुत कुछ सिखाया हमें जाते जाते। है प्यार वो अनमोल रत्न जो खरीदा नहीं जाता है कहीं जाके। जो मैं आज हूँ, विश्वसनीय, इश्कबाज, स्वाभिमानी, वो बनाया मुझे तुमने जाते जाते। मैं कोई महफिल की शायर नहीं, पर तुम्हारे दिल की आयत थी। जो मेरे दिल को होकर गुजरी वो नज्म तुम्हारी रूह की थी। एक जिस्म, एक जाति जिससे मैं कुछ अनजान थी, आज भी आंखें बंद करके सुनती हूँ वो हर रोज़ बातें पुरानी। कुछ बिताई थी हमने वो जो रातें साथ से आनी। उन चार दीवारों में कैद हैं कई कहानियाँ हमारी, जो अक्सर गूंजा करती हैं, बताती हैं कहानियाँ पुरानी। मेरी तन्हाइयों के मन के जो तुमने अपनी बेड़ियों में जकड़े थे, वो आज भी खनका करते हैं। ज़रूरी नहीं ना कि हर खत में कागज़ या स्याही हो। कुछ खत आँखों से बिन कुछ कहे लिखे जाते हैं। ज़रूरी नहीं हर खत में कोई प्यार का नगमा हो। कुछ खत सिर्फ प्यार के लिए, सिर्फ प्यार से ही लिखे जाते हैं।